हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू पेरेंटिंग इंडिया। छोटे बच्चे यानी 0 से 6 मंथ के बच्चों को सर्दी ज़ुकाम या खांसी हो जाती है तो वो बच्चों को बहुत परेशान करती है। बच्चे कभी कभी रात को सो भी नहीं पाते हैं, दूध भी प्रॉपरली नहीं पी पाते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बताएंगे कि छोटे बच्चों की सर्दी ज़ुकाम खांसी का इलाज घर पे कैसे किया जाए। तो दोस्तों शुरू करते हैं ये वीडियो, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी सभी पेरेंटिंग रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों शुरू करते हैं ये वीडियो। 0 से 6 मंथ के बच्चों को हम दूध के अलावा खाने को कुछ नहीं दे सकते हैं, इसलिए जो भी हमें उपचार करना होता है वो उनकी ऊपरी बॉडी से ही करना होता है। तो नवजात शिशु की सर्दी खांसी और ज़ुकाम को ठीक करने का सबसे बेहतरीन उपाय है उनको जायफल दीजिए। अब जायफल देना कैसे है? जायफल लीजिए, उसे घिस लीजिए। घिसने के बाद एक पेस्ट बनेगा, उस पेस्ट को बच्चे के माथे पे लगाइए और सीने पे लगाइए। आप बच्चों के पैर के तलुए में भी लगा सकते हैं और नाखूनों में भी लगा सकते हैं। हाथ और पैर दोनों के नेल्स में उसे लगाइए और पैरों पे उन्हें सॉक्स पहना दीजिए, जिससे आप देखेंगे कि बच्चों की सर्दी खांसी ज़ुकाम बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। ऐसा दिन में 2 बार करिए। इससे 2 से 3 दिन में बच्चों की सर्दी खांसी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। सेकंड है, प्याज लीजिए। प्याज को कद्दूकस कर लीजिए और उसका 1 चम्मच रस निकालिए। उस रस को गर्म करिए। गर्म किए हुए रस को हल्का ठंडा होने दीजिए, फिर बच्चे के सीने पे लगा दीजिए। इससे आप देखेंगे कि बच्चों की जो खर की आवाज़ आती है, पसलियों का चलना, वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों ये 2 ऐसे टिप हैं जो आप 0 से 6 मंथ के बच्चों पे अप्लाई कर सकते हैं और आप देखेंगे ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।